एक दिन झील के पास मेंढक टप्पू बोला, चलो मस्ती करें। कुत्ता टोमी आया, भौं भौं। मैं तो रेडी हूं। बिल्ली म्याऊटी बोली, म्याऊ, लेकिन स्टाइल में। बतख डकी बोली, क्वैक क्वैक। डीजे मैं बनूंगी। पंछी ट्विट्टी गाने लगी, चू चू चू। पिग्गी लुढ़कते आया, उई उई। ये रहा मेरा स्लाइड डांस। अचानक टाइगर शेरू आया, डरो मत, मैं भी थिरकूंगा। सब बोले, जानवरों की पार्टी शुरू हो गई है।